फिर बजरी की पेंडी जी है चार बिच दो सर लंबे यक जान स्लैब उपर असी है खूबसूरत और खूबसूरत भी थोड़ी गल भी ठीक है लेकिन खूबसूरत भी निकल जाए शहर बड़े खूबसूरत चंद्र हाँ तो अच्छा है रामी आपस लगते ही मेरे को मार जाए मेरे को ला जाओ मार हूँ लगा पी एच डी सब्जेक्ट उस बाद इतना करा के हरे बच्चे जी बच्चे अभी से ही निकल जो कम नहीं निकल रानी या वो इतना कर रही है नील साथ बच्चे नहीं वो घर पहुँच चुकी है रही है वो जब बच्चे मैंने वो तो वो है ये बैठी है आवाज नहीं है गोलियां हेलो हेलो जी नहीं कोई गल नहीं मल साहब मैं आख्या सी कोई गल नहीं हाँ जी आप बहुत मेहरबानी मल साहब बहुत बहुत शुक्रिया ते वापसी कदों हो दुनिया नहीं है तो वापसी चलो अल्लाह मियां खैर ना ले जावे वो ही सी बस उते ही आए सन कुलां ते उते ते फिर गल होई फिर मेरा ख्याल है अजकल वो कणक कटा रहे या कुछ है बिजी बहुत है मैं बाद च गल कर रखांगा आराम ना हाँ बिल्कुल ठीक ठीक है मगर सर एक मिनट नहीं वो थोड़े नाल नहीं रही अच्छा एक मिनट फाइव एट थ्री फाइव डबल एट 5881394 बस ठीक है तो की ना की ना मीरा दिस इज तन्वी
मच्छी अच्छी है जी, छोटी नहीं है, बगनी मच्छी है ये जी, किलो डेढ़ किलो दी थी। क्यों मारिया गड्डिया? ठीक नहीं सी ना गया। पानी देंदे हैं एक जगह तो लाई रखी है। हाँ, कोई जरूरत नहीं है।
ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਮੰਗਵਾ ਲਾ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਕਬੂਤਰ ਮੰਗਵਾਓ ਜੀ ਹਾਂ ਕਬੂਤਰ ਮੰਗਵਾ ਲਾ ਅਲੀ ਇੱਕ ਕਬੂਤਰ ਲੈ ਕੇ ਆਓ ਯਾਰ ਉਹਨੂੰ ਪਾਣੀ ਦੇਣਾ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੈਂ ਜੋੜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਾਂ ਜੀ ਤਾਂ ਕਿਹੜੀ ਸੇ ਚਾਹੀਦੀ ਹਾਂ ਜੋੜ ਚ ਲਿਓ ਇਹ ਨਨਕੀ ਹੈ ਜੀ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਆਪਣੀ ਬਲੂ ਜੋੜ ਹੈ ਨਾ ਇਹ ਤੱਲੇ ਹੱਥ ਉਹ ਵੱਡੀ ਜੋੜ ਜਿਹੜੀ ਬਲੂ ਨਵੀਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਦੋ ਕਬੂਤਰ ਪਾ ਕੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰਲਾ ਲੈਣਾ ਤੇ ਪਾਣੀ ਦੇਣਾ ਇੱਥੇ ਉਂਗਲਾਂ ਰੱਖੀਆਂ ਠੀਕ ਹੈ ਇਹ ਪਾਣੀ ਤਲੇ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦਾ ਠੀਕ ਹੈ ਆਹ ਸਹੀ ਜੀ ਨੂੰ ਦੇ ਟ੍ਰੈਪ ਖੋਲਾ ਕਬੂਤਰ ਠੀਕ ਹਾਂ ਆਹ ਸੋਲ ਇੱਥੇ ਜਾਣੀ ਹੈ ਕਿ ਕੋਈ ਦਾਲ ਕਬੂਤਰ ਨਜ਼ਰ ਨਾ ਆਉਣ ਲੱਗ ਪਿਆ ਸੀ ਕਿਧਰ ਗਿਆ ਦੇਖ ਮਾਮਾ ਵੇਖ ਲੈਂਦੇ ਠੰਡ ਅਜੇ ਨੀਚੇ ਗਰਮੀ ਉੱਪਰ ਮੌਸਮ ਅੱਛਾ ਹੈ ਥੋੜੇ ਸਿਰ ਦੁੱਤੇ ਇੱਥੇ ਦੂਰ ਬੀਨ ਲਾ ਜਿੱਥੇ ਤੇਰੇ ਇੱਥੇ ਫੋਕਸ ਕਰਾਂਗੇ ਤਾਂ ਆਏਗਾ ਨਾ ਇਹਦਾ ਰਿਕਾਰਡਿੰਗ ਹੈ ਹੁਣ ਤਾਂ ਪਲਟੀ ਦਾ ਟਾਈਮ ਆ ਗਿਆ ਜੀ ਜਿਹਨੇ ਕਿਸ ਟਾਈਮ ਪਲਟਿਆ ਕਬੂਤਰ ਕਿਸ ਟਾਈਮ ਪਲਟੀ ਗਿਆ ਡੱਬਾ ਬਹੁਤ ਫੇਰ ਆ ਰਿਹਾ ਸੀ ਪੀ ਐਨ ਬੰਦ ਕਰਨਾ ਏ ਸੀ ਐਲ ਆਲ ਦਬਾਅ ਕਰਨਾ ਮੈਂ ਡੇਰੇ ਬੈਠਾ ਫਿਰ ਖਾਣਾ ਖਾ ਕੇ ਆਉਣਾ ਦੱਸ ਨਾ ਦਿਓ ਪਾਣੀ ਫੇਰ ਉਡਾਓ ਇਹਦਾ ਪਾਣੀ ਦਾ ਇੱਕੋ ਹੀ ਮੈਨੂੰ ਫਾਇਦਾ ਨਜ਼ਰ ਆਇਆ ਇਹ ਬੁਲੰਦੀ ਨਹੀਂ ਫੜਦੀ ਫਿਰ ਉਹ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਾਣੀ ਜਾਂ ਡੋਲ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਜਾਂ ਫਿਰ ਨੀਚੇ ਚਲਾ ਜਾਂਦਾ ਤੇ ਫਿਰ ਬੁਲੰਦੀ ਕਰੋ ਹੋਰ ਕੋਈ ਇਹਦਾ ਮਕਸਦ ਨਹੀਂ ਦੋਸਤ ਨੇ ਜੀ ਮਨਸੂਰ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਬਾਜ਼ੀਆਂ ਨੇ ਮਨਸੂਰ ਅਹਿਮਦ ਮੁਫਤੀ
ਸਾਡਾ ਤੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਹ ਗਰੁੱਪ ਹੈ ਜੀ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਸਾਨੂੰ ਜਿੱਥੇ ਅਸੀਂ ਤੇ ਦੂਸਰੇ ਗਰੁੱਪ ਨਾਲ ਆਏ ਦੂਸਰੇ ਗਰੁੱਪ ਨਾਲ ਆਏ ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਧਰ ਸਾਹਮਣੇ ਕਿ ਉਹ ਹੈ ਆਪਣਾ ਬੁਸ਼ੇ ਮੈਂ ਬੜੇ ਟਿਕਾ ਤੇ ਰੱਖੀ ਨਾ ਆਪਣੀ ਮਿਆਦੀ ਹੋਈ ਹੋ ਜਾਏ।
ठीक है जी सारा भी हो गया जी सारा भी हो गया।
शाबाश शाबाश।
ਸਾਰੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਬੜੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਟਾਈਮ ਕਰਦਾ ਸੀ ਨਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜਜ਼ਾਕ ਅੱਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਜੀ।
नकल मारनी सुबह मार लवे ना खुला पावे जा फिर कबूतर गर्म है पिछे साडिया तस्वीर बनने चाहिए बड़ा किस टाइम का उठा जी 7 बजे का उठा जी 6:40 बैठे भड़का तिने बंदे जे एक दो तिल इधर हाथ कबूतर ना छेड़ो की हो गया कबूतर का ना की है ना जी काले काले खंबा पूरे गल करता है।
ਦੱਸੋ ਲੈ ਇਹਦਾ ਕੀ ਖੂਬੀ ਹੈ, ਕਿੰਨਾ ਉੱਡਿਆ ਹੈ? ਮਤਲਬ ਜੇਠ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਹਨੇ ਇਹਦੀ ਜਿਹੜੀ ਪ੍ਰਵਾਜ਼ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਲਾਸਟ ਆਈ ਹੈ ਉਹ 6:30 ਵਜੇ ਤੱਕ ਆਈ ਹੈ ਜੇਠ ਦੇ ਅੰਦਰ। ਔਰ ਇੱਕ ਦਿਨ ਤਾਂ ਗਰਮੀ ਪਈ ਹੈ 48 ਦੇ ਅੰਦਰ 4:30 ਵਜੇ ਤੱਕ 4:30 ਤੱਕ ਇੱਕ ਕਬੂਤਰ ਉੱਡਿਆ ਜੀ। ਬੰਦ ਉੱਡਦਾ ਇਹ ਕਬੂਤਰ ਆ ਜਾ ਕਰਦਾ ਜੀ, ਇਹ ਕਬੂਤਰ ਬੰਦ ਵੀ ਉੱਡਦਾ, ਉੱਚਾ ਵੀ ਉੱਡਦਾ, ਥੱਲੇ ਵੀ ਆ ਜਾਂਦਾ, ਆ ਜਾ ਕਰਦਾ ਜੀ ਕਬੂਤਰ। ਬਰੀਡ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਚੌਧਰੀ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਤਕਰੀਬਨ ਇਹ ਬਰੀਡ ਜਿਹੜੀ ਹੈ 40 ਈਅਰਸ ਤੋਂ ਇਹ ਸਾਡੇ ਉਸਤਾਦ ਹਾਂਜੀ ਚੌਧਰੀ ਸਾਹਿਬ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਮੀਆਂ ਸਰ। ਇਹ ਪੱਠੀ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਵਧੀ ਨੇ ਜੀ ਇਹਦੀ, ਹੁਣ ਰਾਜ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਪਿੰਡ ਹੈ ਨਾ ਜੀ, ਇਹਦੀ ਪੱਠੀ ਵਧੀ ਜੀ ਸਾਹਿਬ। ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖੀ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਇਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਨੌਵਾਂ ਪਰ ਉਹ ਸਾਡੇ ਮਤਲਬ ਮੈਂ ਦੇਖਦਾ ਹੀ ਇੱਕੋ ਹੀ ਪਰ ਦੇਖਦਾ ਨੌਵਾਂ ਪਰ ਜੀ। ਅੱਛਾ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਜੀ ਨੌਵਾਂ ਵੱਡਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ? ਨਹੀਂ ਵੱਡਾ ਛੋਟਾ ਨਹੀਂ, ਹਾਂਜੀ ਬਣਾਵਟ ਬਲਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇਹਦੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕਬੂਤਰਾਂ 'ਚ ਤਾਂ ਖਰਾਬੀ ਆ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ। ਆਮ ਜਿਹੜੇ ਕਬੂਤਰ ਹੈ ਨਾ ਅਗਰ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਦਾ ਨੌਵਾਂ ਦੂਸਰੇ ਨਾਲ ਕੰਪੇਅਰ ਕਰੋਗੇ ਉਹ ਮਿਲੇਗਾ ਹੀ। ਅੱਛਾ ਜਨਾਬ ਤਾਰਕ ਸਾਹਿਬ ਸਟੇਜ ਤੋਂ ਹੈ ਜਨਾਬ, ਸਟੇਜ ਪਰ ਆਪਣੇ ਨਾਮ ਲਈ ਹਰ ਲੋਕ ਕੋ ਪਤਾ ਚਲੇ। ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਤਾੜੀਆਂ ਮੇਰੇ ਦੋਸਤ ਕੇ ਲਈ। ਜਨਾਬ ਖਲੀਫਾ ਯੂਸਫ ਸਾਹਿਬ ਸਟੇਜ ਪਰ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਾਏ ਨਾਮ ਲੈਣੇ ਕੇ ਲਈ। ਖਲੀਫਾ ਯੂਸਫ ਸਾਹਿਬ ਆਪ ਇਨਾਮ ਆਪ ਹੀ ਦੇ ਰਹੇ ਜੀ। ਨਦੀਮ ਚੱਲੀ ਸਾਹਿਬ ਜਨਾਬ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਤਾਲੀਆਂ ਜਨਾਬ, ਯਾਰ ਤਾਲੀਆਂ ਮਾਰਦੇ ਕਰੋ, ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਬੜਾ ਕੰਮ ਕੀਤਾ, ਦੌੜ ਭੱਜ ਕੇ ਐਂਟਰੀਆਂ ਕਿੱਠੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ। ਸ਼ਫੀਕ ਕਸਾਈ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਮਾਮਾ ਸ਼ਫੀਕ ਕਸਾਈ ਸਟੇਜ ਪਰ ਆਏ ਜੀ। ਅਮਰ ਸ਼ਫੀਕ ਕਸਾਈ ਸ਼ਾਨਾ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਹੈ ਜੀ, ਆ ਰਹੇ ਜੀ ਬੈਠੇ ਪੁਰਾਣ ਲਿਖੇ ਸ਼ਫੀਕ ਸਾਹਿਬ ਕੇ ਲਈ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਤਾਲੀਆਂ ਜਨਾਬ। ਦੂਸਰੇ ਨਾਮ ਕੇ ਲਈ ਜਨਾਬ ਸਫਦਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਸਫਦਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਇਨਕੋ ਜਨਾਬ ਮੋਹਤਰਮ ਉਸਤਾਦ ਬੈਰ ਅਸਗਰ ਸਾਹਿਬ ਨਾਮ ਦੇ ਤਾਲੀਆਂ ਕੇ ਲਈ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਜੀ ਬਾਬੀ ਫੜਾਉਣਾ ਤੁਸੀਂ ਟਾਈਮ ਜਨਾਬ ਇਨਕਲ ਹੈ 12:40:02 ਇੱਕ ਦਫ਼ਾ ਫਿਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਤਾਲੀਆਂ ਜੀ ਯਾਰ ਤਾਲੀਆਂ ਤਾਂ ਲਾ ਲਓ ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਇਕੱਠੇ ਹੋਈ ਨਾ ਕੀ ਗੱਲ ਸਭ ਪਹਿਲਾਂ ਇਨਾਮ ਪਾਉਣ ਵਾਲਾ ਫਸਟ ਬੱਚਾ ਨਵਾਜ਼ ਸਾਹਿਬ ਸਤੌਰ ਵਾਲੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਾਏ ਨਵਾਜ਼ ਸਾਹਿਬ ਸਤੌਰ ਇਨਕਾ ਬੱਚਾ 2:35:27 ਇਨਕ
को आराम देंगे मेरे मोहतरम उस्ताद मलिक रंजीत साहब, बहुत सारी तालियां जाओ बच्चों बच पर। मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां है तो जी लहो कलम तेरे हैं। भारत मुकर इनको अनाम देंगे उस्ताद मोहम्मद नजर लाला बादशाह। बहुत सारी तालियां जनाब। बुजुर्ग उस्ताद उस्ताद एहसन मंसूर साहब आई, उस्ताद एहसन मंसूर स्टेज पर आई, उस्ताद एहसन मंसूर इनको नाम देंगे हकीम फजल रहमान साहब जगरामा वाले। बहुत सही तालियां जनाब। बोलो अच्छा जी कोई बोले नवीन अकरम साहब जी तुम एक कमेंटेटर रख दी नाल एक कमेंटेटर लग जाइए अलहाज चलो हम अगले पास अलीमुल्ला खान साहब ईसा खेलवी इनको नाम देंगे जी। हसन फरूख साहब जी बहुत सारी तालियां जनाब इनके लिए। अबू बकर साहब, अबू बकर साहब आए जी शरीफ लाइन। अलहाज कलीम अल्लाह साहब आराम देंगे जी। अलहाज कलीम अल्लाह साहब बहुत सारी तालियां यहां बच्चे के लिए। उस्ताद खलीफा मोहम्मद हबीब साहब पांचवा नाम अफ्रीका शुरू हो रहा है जी। पांचवा नाम उस्ताद मोहम्मद मुश्ताक साहब देंगे जी इनको नाम। उस्ताद मोहम्मद मुश्ताक साहब जी तशरीफ लाइए। बहुत सारी तारीख 50 घंटे 44 मिनट 27 सेकंड 50 घंटे 44 मिनट 27 सेकंड। बहुत सारी तालियां जनाब। चौथा नाम है जी मोहम्मद
मियां फरूख साहब लाते हैं जी इनको बहुत सारी तालियां सबसे ज्यादा अहमियत करने वाले बहादुर साथी बहादुर पुत्रों का पहला नाम जो है मोटरसाइकिल अप मोहम्मद शबीर कुड़ी नंबर 5 नेक मोहम्मद अमान खान आई इनका नाम लेना चाहिए इनका नाम देंगे मलक मोहम्मद लतीफ साहब एवरेज है इनकी 5 घंटे 18 मिनट 31 सेकंड बहुत सारी तालियां उस्ताद मोहम्मद शबीर साहब आए थे शेर लेने के लिए थोड़ी सी तो दोस्त आए नहीं हैं उनके के लिए शेर को हम देना चाहते हैं शेख बाबा साहब जी शेख बाबा साहब स्टेज पर आए हैं इस बीच में बाबा शेर लेने के लिए आए नहीं اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم والآل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد والآل محمد كما باركت على إبراهيم والآل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا آتنا في الدنيا
حسنتوں مفل آخرات حسنتوں وکنا عذاب النار وکنا عذاب الحشر وکنا عذاب القبر وکنا عذاب السفر وکنا عذاب القرض وکنا عذاب المرض وکنا عذاب المیزان یا رب العالمین اے جو کچھ بھی پڑھیا ہے تیری رضا واسطے پڑھیا ہے مولا کریمہ تمام غلطیاں معاف عطا فرما دے صحیح پڑھن تے سمجھن دی توفیق عطا فرما یا رب العالمین اس کلام پاک دا ثواب آقا انعامدار فخر موجودات سرور انبیاء حبیب کبریا محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم نو ہدیتاً تحفتاً عاجزانہ طور تے تیری بارگاہ وچ پیش کرنے آں مولا کریم قبول عطا فرما یا رب العالمین اس کلام پاک دا ثواب ایک لکھ کئی ہزار پیغمبر نو ہدیتاً تحفتاً عاجزانہ طور تے تیری بارگاہ وچ پیش کرنے آں مولا کریم قبول عطا فرما یا رب العالمین اس کلام پاک دا ثواب تمام صحابہ پاک تابعین تبعات نو اس کلام پاک دا ثواب تیری بارگاہ وچ پیش کرنے آں مولا کریم قبول عطا فرما یا رب العالمین اس کلام پاک دا ثواب جو بھی اس محفل پاک دے وچ بیٹھے ہوئے نے مولا انہاں دے چھوٹے وڈے بڑے بوڑھے بچے جو بھی فوت ہو چکے نے یا رب العالمین اپنی رحمت دا صدقہ فرما کے انہاں نوں جنت فردوس عطا فرما یا رب العالمین ہمارے بزرگ جو استاد یا رب العالمین اپنی اخلاص خان دے سارے نام آج پڑھے اخلاص خان دے اے وی کھڑے نیں نہ صاحب دی کہنے حال تے کافی اے نہ گائے کیتے اچھا بڑے جی ویسے انج لگدا ہے بندا دے کہ سارے لاہور دے پاکستان دے نہیں کی دین بالکل اتنا لا دے نہ تے ہن چن سالا دی مجبوری کیو کرن لگے ہیں تو پہلے جے رہے نا جی ہاں کافی جو شور شکر بچے چا کھڑ دیا نہ سکتے من کو ادھر آج سرور آخان ہے مگر بشکت بھائی کب تو سنجی رکھتے ہیں یادگار ہوں جی بالکل یہاں کرے جو کپڑے کون رہا لیکن کیا پتہ کہہ رہے میں کرنے سب سے پہلے پروگرام شروع کرنے سے پہلے میں جناب حاجی میاں امجد اقبال صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ قاری کروائیں اور تلاوت کلام پاک کروائیں Thank you.
इनको बहादुर बच्चे का इनाम 2000 प्लस शीट दी जा रही है और 1000 रुपया जनाब मलक करीम साहब की तरफ से खुशी इनाम। तीसरी पोजीशन जो कि एवरेज के ऊपर नॉमिनेट हुई है हसन बदर कलोनी नाम क्या है हसन बदर कलोनी। मैं इसमें आपके लिए दावा दूंगा इसके बाद मानस लगानी साहब को इनको 500 रुपया इनाम और पंखा दिया जा रहा है। दूसरी पोजीशन 30 घंटे 57 मिनट निक्की उस्ताद अजीजुल्ला। निक्की उस्ताद अजीजुल्ला कहाँ है बुलाएं इनको इनाम देने के लिए। मैं दावा दे रहा हूँ करीम उल्ला खान साहब को आए और इनाम दे। इनको इनाम में 500 रुपया और सीडी प्लेयर दिया जा रहा है और शीट और इस टूर्नामेंट की पहली पोजीशन वाली जो छत आई है वो है राजा शहजाद साहब की TNT। इनको इनाम देने के लिए मैं दावा दे रहा हूँ जनाब इससे माफ इखलाक अहमद खान साहब आए। इनको इनाम में 4000 रुपया और शीट दी जा रही है। स्पेशल इनाम बहादुर कबूतर के लिए मैं जनाब मोहम्मद आसिफ साहब को दावा दे रहा हूँ आए और अपना इनाम वसूल करें। ये हकीम साहब की तरफ से स्पेशल इनाम दिया जा रहा है और इनको इनाम देने के लिए मैं दावा दे रहा हूँ जनाब हाजी गुजर साहब को भी आए और इनको इनाम दें। चलो
दावत दूंगा करीमुल्ला खान साहब को कि वो आए और इखलाक खान साहब को थिएटर दे। दूसरी शेर जनाब करीमुल्ला खान साहब को इखलाक अहमद खान साहब अनायत सुनाएंगे। सीडी फड़ी अंदर उधर सीडी प्ले ऐसे अंदर पे ही है सीडी प्ले सीडी प्ले स्थान सीन बुलाओ स्थान सीर सीडी प्ले फड़ी अंदर दूसरा जनाब मौलवी पीरू साहब आए और अशर साहब आपसे इनाम सुना करवाए। हाँ जी
जनाब निका वसी साहब आए और शेख खान साहब सुर वालों से वॉशिंग आए आए और मियां अमजद इकबाल नजीर खान साहब वॉशिंग लैब आए और पप्पू भाई ने शेर फरमाए असद तीजा मियां मीर पेंट जनाब असद तीजा मियां मीर पेंट इमरान साहब आए और उनको शेर दें पारा मोहम्मद नगर जनाब पारा मोहम्मद नगर इनके लिए मैं दावा दूंगा जनाब उस्ताद गुलाम साहब आए और उनको मिले उस्ताद गुलाम रसूल चाहे अल्लाह तवक्कल था लगा आए और अपना इनाम शेर वसूल फरमाए बैठो साहब लतीफ जाल लेकर धर्मपुरा जनाब प्रवेश साहब आए और उनको शीर दे शीर दीदी करो ना चलो कोई ग्रामी आप सबसे पहले मैं आप लोगों को इस टूर्नामेंट का सबसे बहादुर बच्चा जो कि इस टूर्नामेंट का विनर है उनको मैं दावत दूंगा बाबूजी पीएनजी वाले आए और आदर अबाजी साहब से अपना इनाम वसूल करवाए दूसरा के लिए इनको इनाम देने के लिए मैं दावत दूंगा साजा साहब को आए और वो इनाम दे चलो
बहादुर बच्चे का एक और खुसूसी इनाम जनाब ये अफजल साहब की तरफ से ये दिया जा रहा है बहुत ही जीएमटी वाली छत को उस्ताद अजीज कदरा साहब देंगे आप। उस्ताद
بھی لاتا بھی استاد جان سائیں صاحب آئے سونی شیر دے دیا اپنے صاحب سے راشد خان صاحب تھوڑی سی Thank you.
कहते जी लाइफ है बदल गया है, कहते जी अब हरे पैकेट में आने लग गया। डॉक्टर के पास नहीं हुआ पीठ के पास तो पहले बने नहीं था, बने पड़े हैं ना, वो तैयार तो कर रखे थे उसने, अब फाइनल कर दिए। भाई नीचे वाला खेत दिलो तो करा नहीं कुछ बातें करते रहे मैंने पप्पू भाई केड़ियों में क्राश कर दिया, दो फटके इसने दिए, दो डब्बों पे उड़ाया इस वजह से, फिर पिछली दफा दिए 5 बजे बैठे था, 3 बजे निकल आया था, मैं क्या जी कल बाद में यही आया है ना, जिस दिन ये उड़ता है सबसे बाद में यही बैठता है, इसके बाद कोई नहीं बैठता, जिस दिन उड़ता सबसे बाद में यही बैठता। ये भी चक्रों में नहीं ये चीज, पिछले साल बच्चा हुआ था बहुत, फिर ये उड़ना छोड़ गया था, ये 6 दिन बच्चे के साथ उड़ता था वो गया अगले दिन से, इसने भी उड़ा छोड़, इस साल ये अच्छा ये और ये दो बैठ गया, जुट बने हुए अच्छा बाबू भाई जुट जो बने हुए होते हैं उनमें अगर कोई एक निकल जाए या उड़ान छोड़ जाए दूसरे पे असर नहीं पड़ता, कोई असर नहीं पड़ता, ये तो बस वैसे ही रूह छोड़ गया, गर्मी बड़ी थी उस दिन, ये केला ऊपर से निकल कर आया 4 बज के कुछ मिनट, वो आया नहीं ऊपर से, बस उसके बाद इसका भी ऐसा मसला पड़ गया, छोटा बच्चा था दो बार नहीं बेचारा उड़ा, इस साल ये जून निकला, ये 3:15 बस 3 के पहाड़े में बैठता है, कल पूरे 3 बजे बैठता, अगले साल और मुझे इस साल इसमें खाली है ना बोला, गोलियां चौन दा गोलियां हाथ ही रखन दा इतने रखी ना एक ये सही ये लिए कि ना तरीका कार चार गोलियां थले लहन का टीका अच्छा आप कितनी गोली पे पहुंच गए जी? बस आज भी नहीं 22 ये तो खत्म है, उड़ा नहीं रहे आप जो टूर्नामेंट भी खत्म कर रहे हैं या भाई की वजह से मुकम्मल हो जाए, शोका न करें, बस ये भी सोचेंगे भाई क्या बात है, हमने यार पूछने वाला सोच लिया, हमारा पुछाने हाल नहीं है, आज ही सोच लिया होगा,
उनके ये तो तीन चार दिन से खुदे ये खुदे रोज़ धुलते थे। जिस दिन फौजी हुई है ना उस दिन बस सफाई की थी, धुलने की तैयारी हो गई थी ना, बस धोए नहीं थे उनके खुदे नहीं थे। दादाजी ने ढाई बजे पानी नहीं मिला तो पता चल गया भाई छोटा मुकम्मल गोलियां भरें कितनी अडियां अठ नौ असियां वही पिपला वाले कहते हैं कि हम अखमद वगैरह साहब हम तो नौ गोलियां देते हैं तो वो भी मुश्किल से हजम करते हैं। सब अब ऐसी चीज़ आ गई है कि आप इन्हें 50 गोलियां दिला दें और वो दे दें वो हजम कर देंगे। टेक्निक है भाई, रिसर्च है जितनी बिल्कुल आज इतनी बनाते जो है मेहनत का काम है, ये सब मेहनत तलब काम है। ये 400 गिरी है, हम नाश्ता क्या करेंगे, क्या नाश्ता क्या करेंगे, कहाँ से करेंगे यार। मैं तो नाश्ता करता भी नहीं, जो कुछ मिल जाएगा कर लेंगे। अंधे काम किया करें, आज पानी आ रहे हैं तो ये इनको धो लें आज को। पाइप ले आओ, पानी आ रहा है ना, आज ओवरफ्लो कर रही है टैंक। वो सुबह की ऐसा अभी तो नहीं कर रही, अभी तो पानी नहीं है ओवरफ्लो। अभी मैं अंदर गया हूँ किचन बाथरूम वहाँ कमरे में तो ओवरफ्लो हो रहा है। तुम जल्दी करो बस, मुझे पाइप ला दो, तुम्हारा सिर्फ इतना सा काम है, मुझे मुझे सिर्फ पाइप ला दो, मेरे पास आज कोई काम नहीं। क्या करेंगे यार। हाँ सब पूछ रहे हैं जी, मैं नाश्ता बोलने के लिए मुझे खान साहब को भी बताया भाई। मैं पराठे आमलेट टोस्ट जैम फ्राई अंडे बॉयल अंडे, चलो जो दिल करेगा कर लेंगे, आकर रोज पूछते रहते। लाहौर रो रहे हैं कबूतर चले गए चले गए। आपकी दुआ से और मेहरबानी से जब मैं नहीं था ना छूटे थी रात में नहीं रह रहे थे कबूतर ज़ाया हुए। उसके बाद हर फड़क शाम की हो रही है, बिल्कुल 3 बजे के बाद जितने बजे भी बैठे वो शाम की फड़क देना, बिल्कुल। मगर ये कबूतर कम नहीं हुआ, मेहनत की बात है, तजर्बे की। अब आप देख लें कि ये कबूतर उड़ के बैठे हैं। अच्छा ये देखने में इस तरह नहीं लगता कि ये उड़ने वाला कबूतर है, इतना इसका वजूद बना हुआ है। इसकी कितनी परवाह थी, ये सारे खान साहब जितने हैं ना ये कल बैठे 2:45 बजे। अच्छा ये वही है जो कल नीचे ठापे मार। अच्छा नीचे कल तुम अनिल तुम ये दो भाई उड़ रहे हैं। अच्छा इसका भाई है जो पिछले साल का विनर था 7 बजे तक उड़ा।
बरस भी दुनिया भी है, मौका भी है, दस्तूर भी है। लोग करते हैं, मेरी नकल करते हैं जाकर, लेकिन कर 20-25 गोलियां दे देते हैं, फिर बाद में परेशान रहते हैं कि आप ये जमीन ही कर रहे। मेरे वाले डायलॉग मारते हैं जाके, जैसे ये साथी बोल दिया यही हूँ, मगर वो जब अमली करना पड़ता है अगले कहते हैं नया हुए ही। बराबर होकर बनाओ ना, सारे कैमरे वाले भी बना दो ना। सामने उस साइड तो सामने आई है मेरी ख्याल औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम जनाब उस्तादे मोहतरम खान अखलाक खान साहिब को मानने वाला आमद पार दिल की अथाह गहराइयों से खुश आमदीद कहते हैं। आपकी भरपूर तालियों में उस्ताद खान अखलाक खान साहिब तशरीफ ला रहे हैं। प्रोग्राम का बकायदा आगाज तलावते कलामे पाक से किया जाता है। तलावते कलामे पाक के लिए मैं गुजारिश करूंगा जनाब मौलवी खालिद साहब से कि वो आए और तलावते कलामे पाक से हमारे दिलों को मुनव्वर करें। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم। जज़ाकअल्लाह। अब मैं गुजारिश करूंगा जनाब उस्ताद मुनीर साहब से मुरीद के वो स्टेज पर तशरीफ ले आए हैं। जनाब इंतहाई इज्जत के लायक डॉक्टर अताल मुस्तफा चट्ठा साहब, उनसे भी मैं गुजारिश करूंगा कि वो स्टेज पर तशरीफ ले आए हैं। जनाब चौधरी शाहिद साहब और शाहकोट, उनसे भी मैं गुजारिश करता हूँ कि वो स्टेज पर तशरीफ ले आए। जनाब चौधरी हामिद चौहान साहब, इंतहाई इल्तमास से ननकाना साहब से कि वो भी स्टेज पर तशरीफ ले आए ताकि प्रोग्राम का बकायदा आगाज हो सके। आओ जी चौहान साहब आ जाओ। इटा समेत चुको फिर
बस ठीक है लान दे उपर वा बहुत प्रोग्राम का बकायदा आगाज है। अब मैं इस्तकबालिया पेश करने के लिए अवामी फ्लाइंग पिजन क्लब के सदर और इस टूर्नामेंट डिस्ट्रिक्ट ननकाना साहिब के रूहे रवां और मुंसिफ आला से जनाब आमर हयात खान से गुजारिश करूंगा कि वो आकर मेहमानों को इस्तकबालिया पेश करें। जनाब आमर हयात खान साहिब, आपकी भरपूर तालियों में आपकी तालियां मोहब्बतों की तर्जमानी करेंगी। اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تیری ایک نگاہ کے فیض سے میری مشت خاک چمک اٹھے میرا لفظ لفظ ہو کیکشن مجھے روشنی کا نصاب دے جو سجا سکوں تیرے راستے جو سجا سکوں تیرے واسطے मेरी दस्त रस्त में सितारे रख मेरी मुट्ठियों में गुलाब दे। नहायत ही वाजिबा एहतराम जनाब उस्ताद खान अखलाक अहमद खान साहेब, जनाब खान करीमुल्ला खान साहेब, जनाब अंकल जगराजी साहेब, मोतलम खान अनवर खान साहेब, हामिद चौहान साहेब, उस्ताद मनीर शाहिद साहेब, चौधरी ताल मुस्तफा जफा साहेब और नहायत ही वाजिब एहतराम मोहतरम मेरे कबूतर परवर साथियों अस्सलामु अलैकुम। मैं आप सब को अवामी फ्लाइंग क्लब मानावाला की जानब से दिल की यथा गहराइयों से खुश आमदीद कहता हूं और ये उम्मीद करता हूं कि ये छोटी सी तकरीब आप तमाम साथियों को पसंद आई होगी इंशाल्लाह ताला। और मैं एक बार फिर तमाम उस्तादा इकराम का दिल की यथा गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूं कि जिन्होंने हमारे छोटे से प्रोग्राम में शिरकत करके हमारे प्रोग्राम की रौनक को दबाला फरमाया और हमें इज्जत बख्शी। इसके साथ ही मैं जनाब सिटी मानावाला के नायब नाजम जनाब डॉक्टर तारक गुजार साहब से गुजारिश करता हूं कि वो आए और प्रोग्राम को आगे बढ़ाएं। शुक्रिया। अजाने हो रही हैं, इनके एहतराम में बाद में बात करते Thank you.
زمانہ حاضر میں جدید ترین دور میں بھی اس کبوتر کی اہمیت سے انکار نہیں کیا جا سکتا۔ جب افغانستان پر حملہ ہوا تو امریکہ نے ان کبوتروں کی مدد سے حملے کیے۔ وہ 100-150 کبوتر کے قریب چھوڑتا تھا علاقے میں، وہ سیر کر کے آتے تھے، جہاں بھی انہیں پہنچایا جاتا تھا پھر ان کبوتروں کے ٹیسٹ کیے جاتے تھے۔ ان ٹیسٹوں میں پتہ چل جاتا تھا کہ ان پر کیمیکل اثرات ہے یا نہیں، تو اس لحاظ سے وہ حملہ کر دیتا تھا۔ اور اسی طریقے کار کو اس بغیرت نے عراق پر بھی حملہ ایسے ہی کیا، کیونکہ عراق سے خطرہ تھا کہ اس کے پاس کیمیکل ہتھیار ہیں۔ وہ کبوتر چھوڑتا تھا، کبوتر جب واپس آتے تھے ان کے ٹیسٹ کرتا تھا، جب ٹیسٹ میں وہ کلیئر ہوتے تھے تو پھر حملہ کر دیتا تھا۔ یہ ایک شیطانی کھیل ہے۔ کبوتر ایک امن کی نشانی ہے، بہت شاندار پرندہ ہے، اور جو لوگ اس کو امن کے طور پر رکھتے ہیں، ان کی پرورش کرتے ہیں، وہ یقیناً مسلمان ہی ہیں۔ اور جو لوگ ہر روز ہر آئے دن کبوتر پکڑنے پر، بازیاں کھیلنے پر، ٹورنامنٹ کھیلنے پر لڑائیاں کرتے ہیں، وہ یقیناً صدر بش اور امریکہ کے پیروکار ہیں۔ میرے عزیز دوستو، کبوتر پرور ساتھیو، آل ڈسٹرکٹ ننکانہ صاحب ٹورنامنٹ، یہ جو ماناوالا میں عوامی فلائنگ پیجن کلب ہے، اس کے 10 ممبران ہیں جو یہاں پر موجود ہیں۔ پہلے ہی بہت دیر ہو چکی ہے، ان کا ذکر کرنا چاہتا ہوں کہ ان میں جناب استاد خالد لطیف صاحب ہیں، عامر حیات خان ہیں، سجاد اکبر صاحب ہیں، مختار پٹی صاحب ہیں، امین بٹی صاحب ہیں، چودھری بشیر صاحب ہیں، جناب استاد ولایت مغل صاحب ہیں، مرزا اختر بیگ صاحب، ملک عبد الرؤف عوان صاحب اور ملک طاہر آف فیصل ٹاؤن صاحب ہیں۔ انہوں نے جب میرے دوستو اس ٹورنامنٹ کا انعقاد کیا تو ایسے لگتا تھا کہ یہ ٹورنامنٹ کیسے شروع ہوگا، کیسے اختتام پذیر ہوگا، لیکن الحمدللہ بڑی ہی کامیابی کے ساتھ، بغیر کسی رولے کے ساتھ یہ اختتام کو پہنچا ہے، اور آج ہمارے درمیان انتہائی محترم اساتذہ کرام بیٹھے ہیں، اور یقیناً یہ کبوتر پرور دوست جو بیٹھے ہوئے ہیں ان کے مفید مشوروں سے مستفید ہوں گے۔ ان میں 4 شہروں نے حصہ لیا ہے، جس میں ننکانہ صاحب، ماناوالا اور سانگلا اور شاہکوٹ شامل ہیں۔ جن چھتوں نے حصہ لیا ہے ان میں ماناوالا سے، سانگلا سے شروع کرتا ہوں، چودھری آصف کالو صاحب، چودھری محمد اکرم صاحب، چودھری محمد اکرم عرف باؤ صاحب، لیاقت علی بٹ صاحب، میر عبد المجید صاحب، پپو لہار صاحب، چودھری محمد حفیظ کالو صاحب، چودھری محمد اکرم صاحب، ملک حسن عباس صاحب، میاں نثار احمد صاحب اور محمد یعقوب پہلوان صاحب۔ ان میں انتہائی عزت اور مقام کے لائق جناب ڈاکٹر اطال مصطفیٰ صاحب، شاہکوٹ سے چودھری افتخار حسن سائی صاحب، محمد امین صاحب، محمد فاروق بٹی صاحب، چودھری سجاد علی جٹ صاحب اور چودھری شاہد علی صاحب، ننکانہ سے محمد جمیل صاحب، مرزا طاہر بیگ صاحب، پیر ضیاء شاہد صاحب، ناگ راج والی چھت اور ٹاور والی چھت، ماناوالا سے استاد شیخ خالد لطیف صاحب، مرزا اختر بیگ صاحب، مختار احمد بٹی صاحب، چودھری آصف کمال صاحب، چودھری امین بھٹی صاحب، چودھری اکبر نارے والے فیصل ٹاؤن صاحب، ان تمام چھتوں نے اس ٹورنامنٹ میں حصہ لیا، اس کے لیے بہت ساری تالیاں۔ اس کے علاوہ سب سے پہلے جو سٹی چیمپئن بنے ہیں ان کو انعامات دینے کے لیے یہ جو 4 شہروں کا ٹورنامنٹ کروایا گیا ہے،
ان میں ہر شہر میں سب سے پہلے ایک چیمپئن بنا ہے اور اس کو بھی موبائل ٹیلی فون کا انعام دیا گیا ہے۔ ان چار شہروں میں جو چھتے جیتنا قرار پائی ہیں ان کو انعامات دینے کے لیے جناب عامر حیات خان صاحب کھڑے ہیں میرے پاس، اور سب سے پہلے سٹی چیمپئن سانگلا ہل، گزارش کرتا ہوں چودھری محمد اکرم صاحب سے کہ وہ آ کر اپنا انعام وصول کریں۔ جناب چودھری محمد اکرم، آپ سانگلا ہل سٹی چیمپئن سانگلا، تالیاں بھی، مجھے لگتا ہے کہ تالیوں پہ بھی خرچ آتا ہے۔ جناب سٹی چیمپئن ننکانہ صاحب، ضیاء شاہ صاحب، گزارش کرتا ہوں کہ عامر حیات خان صاحب سے اپنا انعام وصول کریں۔ سٹی چیمپئن شاہکوٹ جناب اعجاز احمد بھٹی صاحب، ان سے گزارش کرتا ہوں کہ سٹی شاہکوٹ کا انعام وصول کریں۔ جناب چوری محمد امین بھٹی جو کہ آج کل پیرس ہیں، ان کی چھت سے جہانگیر صاحب، ان کے بھائی جہانگیر صاحب، انہوں نے بہت محنت کی ہے۔ عامر حیات خان سے گزارش کروں گا کہ وہ چاہے بیٹھ جائیں چاہے کھڑے رہیں، یہ ان کی مرضی ہے۔ ہم اس ٹورنامنٹ میں آج کی پروقار تقریب میں خصوصی آمد پر استاد ملک امتیاز حسین چیئرمین لاہور، استاد منیر احمد مرید کے صاحب، میاں طاہر صاحب پاک ہیرو موٹر سائیکل والے، محمد عمران پپو خان چھانگا مانگا سے، استاد لالا احسان لاہور، رانا نثار احمد ڈلہ سنگھ اور میں خودی، اور انتہائی عزت اور مقام کے لائق جناب خان استاد خان اخلاق احمد خان صاحب لاہور سے، ان کے ہم دل کی اتھا گہرائیوں سے مشکور ہیں کہ وہ یہاں ہماری اس تقریب میں شامل ہو کر انہوں نے ہماری کافی حوصلہ افزائی کی ہے۔ اب آج دوسرا فیصل ٹون فلائنگ پیجن ٹورنامنٹ کے انعامات کا اعلان کیا جاتا ہے جو کہ ملک طاہر محمود صاحب نے اس ٹورنامنٹ کا انعقاد کیا۔ تو تیسرے نمبر پر آنے والے فیصل ٹون میں محمد اشرف عرف باؤ سائی، انہوں نے جیتا ہے موبائل ٹیلی فون تیسرے نمبر پر۔ استاد خالد لطیف سے گزارش کروں گا کہ وہ یہ انعام دے۔
जनाब मोहम्मद अशरफ उर्फ बाऊ साई तीसरे नंबर पर आने वाले मोबाइल टेलीफोन जी। दूसरा इनाम देने के लिए मुंतखब किया गया है उस्ताद विलायत अली को और दूसरा इनाम हासिल किया है सुहराब बाईसाइकिल जनाब मोहम्मद इसहाक। वैसे पहले लगाया था मोहम्मद इसहाक हायला जी। साइकिल की चाबी दे दी। इनका भी बड़ा नाम है कबूतरबाजी में, बहुत शौक रखते हैं। चाचा साहब पूरब शरीफा बीबी नहीं नहीं अगे चलो ले और चाबी। अब पहला नाम देने के लिए ज्यूरी ने मुंतखब किया है चौधरी शाहिद आप शाहकोर साहब को कि वो आए और पहला नाम उस्ताद अनवर साई साहब जो कि उस्ताद खालिद के शागिर्द भी है ना ये छोटा है इन छोटे अंदा गए जनाब उस्ताद अनवर साई कलर टीवी ईपीएच कलर टीवी अपना इनाम और कर्म वसूल करेंगे। तालियां भी बहुत ज्यादा तालियां पता लगा जी उस्ताद होना की कैमरे की तस्वीर ही नहीं आती लाइट तो सही तरह मारो यार कलर टीवी और कप का इनाम उस्ताद साई मोहम्मद अनवर साहब 21 इंच कलर टीवी जनाब इनाम दे रहे हैं चौधरी शाहजट साहब आप शाहकोट आपकी तालियां मोहब्बतों की तर्जमानी करती हैं। कलर टीवी अगले आप जनाब अनवर खान ऑफ सादकाबाद से मैं गुजारिश करूंगा कि वो स्टेज पर आए और आल फैसल टोन बहादुर बच्चा का कप जो कि मलिक ताहर साहब ने इनकार करवाया था अनवर खान ऑफ सादकाबाद मोहम्मद साख एक दफा फिर हायला जी बुढ़ा बंदा वा उठिया भी नहीं जाता छेती सही तरीके नजर बादर बच्चा मोहम्मद साख खसूसी ट्रॉफी दे रहे अनवर खान आप सादकाबाद साहेब बहुत मेहरबानी तशरीफ रखें जी अपनी जबानों को मलहूजे खातर रखे यहाँ पर बड़े बड़े उस्ताद आए हुए हैं बहुत मेहरबानी जनाब शुक्रिया तशरीफ रखें भंगड़े पाओ चलो अब जनाब आल फैसल टाउन फ्लाइंग पिजन टूर्नामेंट के इनाकात पर मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ मलिक ताहिर साहब से गुजारिश करूंगा कि वो आए स्टेज पर तशरीफ लाए मौलवी खालिद से गुजारिश है कि वो उस्ताद वगैरह से रब्ता करे मलिक ताहिर साहब जनाब आमर हयात खान साहब को इन शानदार टूर्नामेंट्स की कामयाबी पर हुस्ने कारकर्दगी की शील्ड पेश करेंगे जनाब आमर हयात खान साहब हुस्ने कारकर्दगी इंतहाई मुबारकबाद के लायक इस प्रोग्राम टूर्नामेंट के रूहे रवा मुंसफे आला सदर अवामी फ्लाइंग पिजन क्लब। अब दूसरा आल माना वाला जो टूर्नामेंट का इनाकाद किया गया है
जो के मुख्तार अहमद भट्टी साहब और डॉक्टर मुर्तजा साहब ने इंतहाई अथक कोशिशों से इस टूर्नामेंट का इनेकाद किया, उसकी तकरीब भी यहाँ पर मुनकद की जाती है। और तीसरे नंबर पर आने वाले मैं मुख्तार भट्टी साहब से गुजारिश करूंगा कि वो स्टेज पर तशरीफ लाएं इनाम देने के लिए। तालियां। तीसरे नंबर पर आने वाले शेख खालिद लतीफ के बेटे मुबीन साहब मुख्तार अहमद भट्टी साहब से अपना मोबाइल टेलीफोन हासिल करेंगे। आलमाना वाला कप और मोबाइल। ये उस्ताद खालिद लतीफ के विचकारले पुत्र मुबीन साहब ने नाम वसूल किया। और दूसरा नाम आल मना वाला फ्लाइंग पिजन टूर्नामेंट मास्टर अब्दुल हमीद की छत से लिखवाया उन्होंने कि राणा मुनव्वर साहब हासिल करेंगे। और जनाब हामिद चौहान साहब से इंतहाई गुजारिश करूंगा कि वो आए और दूसरा इनाम दें। जनाब मास्टर अब्दुल हमीद की छत से राणा मुनव्वर साहब। तालियां कुछ कम पड़ गई है भाई। फैसल टाउन से ये दूसरे नंबर पर छत। 21 इंच कलर टीवी और अपने कप वसूल करने के लिए जनाब राणा मुनव्वर साहब हामिद चौहान से। आल मना वाला पहला इनाम देने के लिए जनाब डॉक्टर अताल मुस्तफा चट्टा साहब से गुजारिश करूंगा कि वो स्टेज पर आए। आप सांगला हिल। जनाब डॉक्टर अताल मुस्तफा चट्टा साहब आप सांगला हिल। और ये इनाम हासिल करने के लिए चौधरी आसिफ कमाल साहब फ्रिज पहला इनाम हासिल किया है। पहल फ्रिज। तालियां भाई। आल मना वाला फ्लाइंग पिजन पहला कप और फ्रिज हासिल की है जनाब चौधरी आसिफ कमाल साहब ने। और इनाम दे रहे हैं जनाब डॉक्टर अताल मुस्तफा ऑफ सांगला हिल। तालियां भाई। इस शानदार टूर्नामेंट का इनाकाद जनाब मुख्तार अहमद भट्टी साहब और डॉक्टर मुर्तजा साहब ने करवाया। बहुत मेहरबानी। सिटी हो गई ना ये दे लिया ना काम जनाब मिर्जा अख्तर बेग साहब से गुजारिश करूंगा कि वो उस्ताद वलायत साहब से अपना इनाम वसूल करें। आल माना वाला हाई प्रवाज में तालियां भाई। चौधरी बशीर साहब से गुजारिश करूंगा कि वो इनामात खुसूसी इनामात देने के लिए मैनेजर यूबीएल माना वाला के वो स्टेज पर आए और खुसूसी इनामात दें। अलमरूफ धोती वाली सरकार चुकना ही पैना है। तालियां मार दे यार थोड़ा को खर्चा। खसूसी नाम जनाब उस्ताद कासम अली साहेब ऑफ गुरुवाली। बहुत पुराना शौक करते हैं। राम दो
जिंदाबाद। बहुत मेहरबानी चौरी बशीर साहब। छह बजे इनका कबूतर बैठा जी हाई प्रवाज में पूरे डिस्ट्रिक्ट में इनके लिए बहुत सारी तालियां। उस्ताद मुनीर साहब इंतहाई मुबारकबाद के मुस्तहिक है। उसे मैं गुजारिश करूंगा कि वो स्टेज पर आए और अपने ख्यालात का इजहार करें। जनाब खान अनवर खान साहब। मेहमान करामी अस्सलाम वालेकुम। ये सब आज कबूतर फरवरी की तकरीर में शामिल हुए हैं, अल्लाह ताला इनको खुश रखे। और हमारे मेहमान जो बहुत दूर दूर से आए हैं, ईसा खेल से आए हैं, लाहौर से आए हैं, अल्लाह ताला इनको भी अपने हिस्से माने रखे और हमेशा इनके लिए दुआओं और नेक तमन्नाओं की दरख्वास्त करता हूँ सब लोगों से। अब इसमें एक जो अहम बात यह है कि बहुत ही कम अरसा में आपने देखा होगा कि आमिर खान, मोहम्मद अकबर खान, ये सब लोग जो मौजूद हैं, अल्लाह का शुक्र है, इन्होंने कबूतर फरवरी में एक बहुत अच्छा मुकाम हासिल किया है जो कि बहुत मुश्किल है। 3 सालों के अंदर इन्होंने अवामी फ्लाई क्लब में पूरे डिस्ट्रिक्ट को शामिल किया है, ये बहुत ही बड़ी बात है, ये थोड़ी बात नहीं है। लोगों को साल नौ साल गुजरते हैं यहाँ तक नहीं पहुँच सकते, तो ये मानना वाला कि ये खास है कि उन्होंने बहुत अच्छा इसमें वो किया है। और इसमें हमारे बहुत ही मज़ेदार मेहमान, बहुत ज़्यादा, जिनका पूरी दुनिया में नाम है, पाकिस्तान के अलावा पूरी दुनिया में उनका नाम है, उनके कबूतर बाहर के मुल्कों में उड़ते हैं, वहाँ ही नाम देते हैं। और मैं ये भी कह सकता हूँ कि ये वर्ल्ड चैम्पियन हैं। इनका नाम है खान इखलाक अहमद खान साहब। ये मानना वाला की खुश नसीबी है कि वो हमारे पास आए और इस तकरीब में शामिल हुए, ये उनकी बहुत नवाजिश है। उनके साथ जो मेहमान आए हैं वो भी बहुत इज्जत और एहतराम के काबिल हैं, उन्होंने भी अपने इलाके में बड़ा बड़ा अच्छा वो किया है। खासकर कलीमुल्लाह खान साहब, जिन्होंने पूरे इलाके में अपनी थाक बिठाई है और इतने अच्छे कबूतर उड़ाए हैं, इतने अच्छे कबूतर उड़ाए हैं कि उनकी मिसालें नहीं मिलती। इस तरह ये देरामी साहब हैं, इन्होंने भी बहुत देर, बहुत अरसा से बहुत अच्छे काम किए। ये जो मेहमान हैं ये बहुत ही काबिल एहतराम हैं। और मैं ये इस चीज़ का ऐलान करता हूँ कि आमिर खान, आमिर हयात खान, जिनको इखलाक खान ने अपनी शागिर्दी में कबूल किया है, ये उनकी बहुत मेहरबानी है, उनकी बहुत नवाजिश है। एक मैं बात आपको बताता चलूँ कि उनको शागिर्दों की ज़रूरत नहीं है, उनके पास बहुत बेशुमार शागिर्द हैं, बहुत बेशुमार लोग हैं, बाहर दुनिया में लोग हैं, पाकिस्तान के अलावा उनके बहुत शागिर्द बाहर मौजूद हैं, उनको किसी शागिर्दों की जरूरत नहीं है। मगर ये उनकी बहुत मेहरबानी है कि मानना वाला से उन्होंने आमिर हयात खान को अपना शागिर्द तस्लीम किया है, ये उनकी बड़ी मेहरबानी है। ये इनाम माद की तकरीब के बाद उसकी इनकी वो होगी, उस्तादी शहीदी की तकरीब होगी, आप देख कर जाए। बहुत शुक्रिया। वाकई जी बहुत बहुत आमिर हयात खान साहब की खुशकिस्मती है कि उस्ताद अखलाक अहमद खान साहब ने उनको अपनी शागिर्दी में कबूल किया है। अब मैं गुजारिश करूंगा जनाब आमिर हयात खान साहब से कि वो इस तकरीब को आगे बढ़ाएं।
और पग पेश करे, उस्तादी की पग पेश करे जी। आपकी भरपूर तालियों में ये माना वाला की खुशकिस्मती है कि उस्ताद खान अखलाक अहमद साहब ने आमर हयात खान साहब को अपनी उस्तादी की पग पेश की है। बहुत अच्छे, बहुत सारी तालियां यार, सुस्त पड़ गए तुम तो। खाने का इंतजाम किया गया है, सुस्त नहीं पड़ना। पीछे से आवाज आई है कि खान साहब सिर्फ खान साहबान को ही शागिर्द रखते हैं, ये इनसे इंशाल्लाह खिताब में पूछेंगे। हाँ जी ले जाएंगे ना आप, तो बाकी शुरू कर पूरे डिस्ट्रिक्ट में। पूरे डिस्ट्रिक्ट में जो सेक्टर इंचार्ज मुंतखब किए गए थे उन लोगों ने भी इंतहाई मेहनत और जान पहचानी के साथ मेहनत की और इसी वजह से ये पूरा टूर्नामेंट अल्हम्दुलिल्लाह खुशगवार तरीके से होकर अब इख्तिताम पजीर हो रहा है। उस्ताद कलीमुल्लाह खान, आप इसा खेल से गुजारिश करूंगा कि वो स्टेज पर आए और सेक्टर इंचार्ज साहबान को इनामात दें। जनाब कलीमुल्लाह खान साहब, उस्ताद कलीमुल्लाह खान साहब ऑफिसा खेल, सेक्टर इंचार्ज माना वाला जनाब डॉक्टर गुलाम मुर्तजा साहब से गुजारिश करूंगा कि वो स्टेज पर आए और अपना इनाम वसूल करें। आपकी मोहब्बतों की तालियां। चाचे साके से खुसूसी गुजारिश है कि वो भी तालियां बजाए, अपना नाम वसूल करके वो बातों में पड़ा हुआ है। तालियां जी डॉक्टर गुलाम मुर्तजा साहब। अब सेक्टर इंचार्ज ननकाना से जनाब हामिद चौहान साहब से गुजारिश करूंगा कि वो अपना इनाम ले। जनाब हामिद चौहान साहब, उस्ताद कलीमुल्लाह खान साहब से अपना इनाम वसूल करें। जनाब सांगला हिल सेक्टर इंचार्ज डॉक्टर इताल मुस्तफा चट्ठा साहब से गुजारिश करूंगा कि वो खुसूसी अपना इनाम लें। आपकी तालियां यकीनन मोहब्बतों की तर्जमानी करती हैं। सेक्टर इंचार्ज शाहकोट से जनाब चौधरी शाहजट पेट्रोल पंप वाले को गुजारिश करूंगा कि बहुत मेहनत की है उन्होंने, वो भी अपना इनाम वसूल करें। इन लोगों के तामन का नतीजा है कि इंशाल्लाह बड़े अच्छे तरीके से ये टूर्नामेंट खत्म हुआ है। खान साहब से गुजारिश है कि वो स्टेज पर तशरीफ ले आए। जनाब डॉक्टर अताल मुस्तफा चट्ठा साहब से गुजारिश है कि वो भी स्टेज पर तशरीफ ले आए। जनाब शाह साहब से गुजारिश है शाहकोट वाले कि वो भी स्टेज पर तशरीफ ले आए। जनाब चौधरी बशीर साहब और माना वाला उनसे गुजारिश है कि वो भी स्टेज पर तशरीफ ले आए और ये मिलकर एक खुसूसी शील्ड उस्तादों के उस्ताद जनाब खान अखलाक अहमद साहब को पेश करेंगे। आपकी भरपूर तालियों में खुसूसी शील्ड इनकी आमद पर, हमारी हौसला अफजाई पर ये चारों दोस्त खुसूसी शील्ड जनाब खान अखलाक अहमद खान साहब को पेश कर रहे हैं। आपकी एक बार फिर बहुत सारी तालियां, बहुत मेहरबानी, बहुत ज्यादा तालियां भी थोड़ी होगी, कम होगी। करेंगे डॉक्टर अताल मुस्तफा चट्टा साहेब, जनाब डॉक्टर जनाब शाह जट साहेब और शाहकोट हामिद चौहान साहेब और चौधरी बशीर साहब, इनसे गुजारिश करता हूँ कि आमर हयात खान साहब को शील्ड पेश करें जो कि इस टूर्नामेंट के रूह निर्वाह है।
वैसे तो काफी दोस्तों को पता है कि डिस्ट्रिक्ट टूर्नामेंट किन लोगों ने जीता है, लेकिन जिन लोगों को नहीं पता उन्हें इंशाल्लाह थोड़ी देर बाद पता चल जाएगा। मियां निसार अहमद से गुजारिश करूंगा कि वो अपना नाम खान कलीमुल्ला खान आफिसा खेल साहब से हासिल करें। तीसरे नंबर पर आने वाले पूरे डिस्ट्रिक्ट में मियां निसार अहमद साहब, इन लोगों ने सारा साल मेहनत की और आप दो मिनट तालियां नहीं बजा सकते। सांगला हिल से तलक रखने वाले मियां निसार अहमद साहब, अपना कप और पेन फ्रिज बड़ी फुल साइज हासिल कर रहे हैं। पूरे डिस्ट्रिक्ट में शाहकोट की छत, चौधरी शाह जट साहब की छत से इनाम वसूल करने आ रहे हैं इजाज अहमद भट्टी साहब, हकीम फजल रहमान जगरानवी साहब से गुजारिश है कि वो इनको इनाम दें। बहुत मेहरबानी हकीम साहब की, बहुत तालियां भी आप दोस्तों की, इतने बड़े मेहमान आए हैं, आपकी खुशकिस्मती है। क्राउन निशान मोटरसाइकिल और दूसरा कप इनाम इजाज अहमद भट्टी साहब वसूल कर रहे हैं चौधरी शाह जट की छत से। और अब पहले इनाम के लिए बहुत मेहनत की है जहांगीर साहब ने, सफदर साहब ने, उस्ताद मुनीर साहब ने, चौधरी मोहम्मद अमीन डिस्ट्रिक्ट चैंपियन के लिए जनाब उस्तादों के साथ, जिनके लिए वर्ल्ड लेवल पे भी खान साहब ने बताया कि सब दोस्त खड़े होकर इनका इस्तकबाल करें। साथ का बाद टूर्नामेंट कमेटी वालों ने, पिजन फ्लाइंग वालों ने किंग खान के नाम से खिताब दिया है और आपकी इंतहाई तालियों में जनाब खान अखलाक अहमद साहब चौधरी अमीन साहब की छत से उस्ताद मुनीर साहब हासिल करेंगे नाम। डिस्ट्रिक्ट बहुत तालियां, उस्ताद वलैद साहब का भी इसमें बहुत किरदार है, उनसे भी गुजारिश करता हूं कि वो CD70 की चाबी और डिस्ट्रिक्ट कप हासिल करें। पीछे से नाराबाजी हो रही है। पानी वाले हजरात से गुजारिश है कि वो आगे से शुरू करें। जनाब खान अखलाक अहमद साहब से गुजारिश करूंगा कि वो अभी खड़े रहे, दोस्तों ने तस्वीरें भी उतरवानी है जो डिस्ट्रिक्ट में पहले नंबर पर आए हैं। सफदर से गुजारिश करता हूं कि वो भी आ जाए। हमारी खुशकिस्मती है कि इतने बड़े उस्ताद हम में मौजूद हैं, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, कि ये तमाम टूर्नामेंट्स बड़े अच्छे तरीके से इख्तिताम पजीर हुए हैं। जनाब उस्ताद पानी वालों से गुजारिश है कि अभी पानी ना शुरू करें यार। मलक साहब आप भी रुक जाएं, आप सब लोग हैं। जनाब उस्ताद खान अखलाक अहमद साहब से मैं गुजारिश करूंगा कि इतने बड़े मजमे में वो आए हैं, हमें कुछ बातें बताएं, हम भी उनकी बातें सुनने के लिए बेताब हैं। जनाब उस्ताद मोहतरम, उस्तादों के उस्ताद किंग खान उस्ताद खान अखलाक अहमद खान साहब, कबूतर परवर दोस्तों, मैं थोड़ा सारेयां दा बहुत शुक्रगुजार हैं कि तुसी मेरी इन्नी इज्जत अफजाई की थी। मैं सोच ही नहीं सकता सी कि एडा वड्डा मजमा होएगा, लेकिन फिर एक क्योंकि एक जिले दा फंक्शन सी और एक जिले दे शान शानी
ये फंक्शन बहुत अच्छा लगा और मैंने बड़ी खुशी हुई कि कबूतर बाजी जिनू के बुरी निगाह ना देखा जाता सी इनू हुण अच्छे लफ्जा ना यानी कबूतर परवरी के तौर पर याद किया जाता। मैं माना वाला फलाही पिजन क्लब का बहुत मशहूर है आमर आजाद खान साहब का और बाकी सारे ये मैंबरान का जिन्होंने मैनू इज्जत बख्शी। मैनू तकरीर नहीं करनी आती, किसी साहब ने पूछा सी कि ये सिर्फ खाना ही शागिर्द बनाते हो या होरां नूं भी। मैं असल में शागिर्द बनाना जड़ा है ये बड़ा मुश्किल काम है क्योंकि उम्र का भी तकाजा है कि मेरी उम्र 73 साल की हो गई है ते वक्त भी नहीं मिलता, कुछ खानदानी प्रॉब्लम होंगे ने, लेकिन ये मेरा वादा है कि जेड़ा मेरे घर आएगा मेरे दरवाजे उदे वास्ते खुले ने। मैं जिले का महकमा जंगलात का नाजमे आला यानी चीफ कंजरवेटर रहा है लेकिन मेरे च कोई बो बांस नहीं है। मेरे वास्ते हर कबूतर परवर अजीज है और एक बारी फिर मैं कहूँगा कि कोई शख्स मैनू टेलीफोन ते या खुद आके अगर मेरे को जो कुछ मेरे को है हासिल करना चाहता तो खुश आमदी। वैसे मैं खान जरूर है, मैं इमरान खान मेरा कजन है, उन्हें उन्हें पहलों तो क्रिकेट च नाम पैदा किया, अजकल वो सियासत दे विच है, लेकिन मेरा ख्याल है कबूतर परवरी ज्यादा अच्छी है। आखिर दे विच अगर कोई साहब सवाल करना चाहते ने कोई पूछना चाहते हैं तो वो जरूर पूछ सकते हैं। एक दफा फिर शुक्रिया के साथ अस्सलाम वालेकुम। एक कबूतर बड़ा मशहूर होया लोहा, उसके बारे लोगों को दसो किस तरह की। इमरान खान के एक फुफीजाद भाई सन अकरम खान नियाजी, वो फौत हो गए ने 1990 दे विच। वो मेरे को कबूतर ले गए सी, जोड़ा भी तकरीबन उन्होंने लाया सी 1999 च, उन्हें रिकॉर्ड उड़ान मियाँ वाली च दिती सी। वो जनाब 28 नहीं 1 जून नू 4:30 बजे बैठा नागे ते 3 जून नू 6:05 ते, एक नागे ते फिर 6:25 ते, और गर्मी 117.2 सी, उड़ाण वाला मेरा खलीफा आरफ उर्फ पप्पू सी। मियाँ वाली दे विच फिर सन 2000 ये मेरे शागिर्द कलीमुल्ला खान साहब जेड़े हुण उस्ताद भी ने, इन्हां दे 11 कबूतर ने रिकॉर्ड कायम किया जिहड़ा हुण तक नहीं टुट सकिया। और वो भी कबूतर जिहड़े सी वो मेरे खलीफा आरिफ सिद्दीकी उर्फ पप्पू ने उड़ाए सन।